दोस्तों ये है अपना प्रिंटर HP की जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। HP लेजर प्रो M4104W इस तरह से कोई प्रिंटर आया है। अगर ADF में भी होता है अपने पास तो आप देख सकते हैं। एक और प्रिंटर हमने ADF में खोला था तो उसको हटा दिया। इसी तरह से होता है, ठीक है। तो इसमें क्या इशू आता है, ज़्यादातर से रेड लाइट आ रहा है। अगर आप कवर ओपन करके बंद करते हैं नहीं इंजन रूटेट करता है ये वाला, तो इसका मतलब ये है आपका कि ये जो स्कैनर है इसका या फ्यूज़र आपका दोनों में से कोई ख़राब हो सकता है, ठीक है। और इसमें एक साउंड आता है, विस्लिंग साउंड आता है इसमें, कट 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 सी आवाज़ आती है इसमें, ठीक है। तो ये आप देखेंगे यहाँ पे एक गियर असेंबली लगी है और एक इधर। तो इसमें चेक करें, दो गियर ख़राब होते हैं, 2-3 गियर जो मेन होते हैं। और जो कट कट सी आवाज़ आती है इस रिले पे, गमिंग भी ख़त्म हो जाता है तो भी ये आवाज़ आती है, ठीक है। उसके बाद से ये गियर असेंबली आप इसको रिप्लेस करिए, ये वाला आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और फिर भी आपका प्रिंटर थोड़ा सा घूम के इनिशियलाइज नहीं होता है, एरर आ जाता है। तो आपका फ्यूज़र असेंबली देखिए, यहाँ पे फ्यूज़र असेंबली हमने रिप्लेस किया है। ये फ्यूज़र असेंबली ख़राब हो गया था, यहाँ पे टैफ्लॉन ख़त्म हो जाता है इसमें। और ये फ्यूज़र क्या होता है, हीटर जल जाता है। तो इसका इम्पीडेंस चेक करिए बीप रेंज पे मल्टीमीटर से 50 से 90 के बीच की वैल्यू आपको दिखाएगा इस कनेक्टर पे, जिससे आपका जो पता चल जाएगा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने यहाँ पर रिप्लेस कर दिया। और आपको दिखा दें तो ये देखिए प्रिंटर बिल्कुल चालू हो चुका है। और ये देखिए प्रिंटर ऑन हो गया, इंजन भी रोटेट कर रहा है और कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है कट कट सी। देखिए रोलर घूम रहे हैं प्रॉपर तरीके से, ठीक है। एक पेज देना सलमा। तो इसमें क्या है कि देखिए प्रिंटर रेडी हो चुका है, बिल्कुल रेडी कंडीशन में, ठीक है। तो ये देखिए दोबारा हम कवर ओपन करके क्लोज करेंगे तो इंजन रोटेट करना चाहिए, तो हमारा यानी कि ठीक है। देखिए इंजन घूम रहा है, ओके। तो यानी कि हमारा जो है प्रिंटर ठीक है, स्कैनर वगैरह ठीक है। तब हमने फ्यूज़र को रिप्लेस कर दिया। और इसमें एक सेपरेशन है, ये हमने निकाला हुआ है अभी साफ़ करने के लिए। जैसे कभी कभार पेपर मिसपिक करता है, ठीक है, मिसफेड करता है, तो उसकी वजह से तो अभी इसको लगा रहे हैं हाथ के हाथ। इसकी वजह से पेपर पिकअप का इशू आ जाता है। तो यहाँ पे होता है, इसको बोलते हैं सेपरेशन पैड, जो कि यहाँ लगा होता है प्रिंटर के निचले हिस्से में। सब कुछ आपका इंजन रोटेट कर रहा है। तो कई बार टोनर की चिप भी ख़राब होती है। टोनर जैसे आप देखेंगे इसमें चिप लगी होती है, उसकी भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो उसका भी आप रिप्लेस करिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी जहाँ तक है। अब देखिए रेडी हो चुका है। अभी इसको दबा कर रखते हैं। दबा कर रखने से पेज टेस्ट पेज आ जाता है, ब्लिंक करने लगा, ठीक है। देखिए और ये प्रिंट आउट भी आ जाएगा, कोई भी रेड लाइट नहीं आएगा, ठीक है। तो देखिए ये आ गया 106 का। तो इस तरह से आसानी से आप ठीक कर सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये हमारे 2 महारथी इंजीनियर हैं जो अच्छा काम करते हैं।